नमस्कार दोस्तों, देश के विभिन्न राज्यों का मौसम बदल रहा है, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ मौसम में परिवर्तन है। तो कैसा रहेगा पूरे देश भर का मौसम? अगर आप भी देश के किसी भी राज्य, शहर या गांव में रहते हैं, यानी राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड, बंगाल और बिहार, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, लद्दाख समेत किसी भी राज्य, शहर या गांव में रहते हैं, तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताना कि आप कौन से राज्य, शहर या गांव में रहते हैं। तो मौसम में बदलाव, उतार चढ़ाव जारी और देश के विभिन्न राज्यों का मौसम बदल रहा है। स्काईमेट मौसम विभाग की माने तो गिलगिट बल्तिस्तान, मुजफ्फराबाद, लद्दाख और जम्मू कश्मीर में हल्की से मध्यम बरसात और बर्फबारी की संभावना है। हिमाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों में, उत्तराखंड के ऊपरी इलाकों पर हल्की बारिश और बर्फबारी की संभावना है। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में हल्की से मध्यम बरसात के साथ एक दो स्थानों पर भारी बरसात हो सकती है। तमिलनाडु, सिक्किम, असम और अरुणाचल प्रदेश में एक दो स्थानों पर हल्की से बहुत हल्की बरसात के आसार है। उत्तर प्रदेश के कई हिस्सों में, पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के, बिहार के अलग अलग हिस्सों में बहुत घने कोहरे की स्थिति रहेगी और बिहार के कुछ हिस्सों में शीत दिवस से लेकर गंभीर शीत दिवस की स्थिति, इसके बाद अगले 2 दिनों तक शीत दिवस की स्थिति जारी रहेगी और उत्तर प्रदेश के कुछ जिलों में यहां पर कोल्ड डे की स्थिति भी बन सकती है। दिल्ली में तापमान 4.3, यूपी बिहार में घने कोहरे को लेकर ऑरेंज अलर्ट है और कई राज्यों में बरसात होने के आसार भी जताए जा रहे हैं। देश भर में इस वक्त कड़ाके की सर्दी के साथ घना कोहरा लोगों को परेशानियों का यहां पर दोस्तों जो है काफी दिक्कतों के साथ रिकॉर्ड किया जा रहा है और मौसम विभाग के मुताबिक उत्तर भारत के राज्यों में अभी और ऐसा ही मौसम रहेगा। आईएमडी ने बताया कि यहां पर दोस्तों अगले 3 दिनों के दौरान जो है ना, जम्मू कश्मीर, लद्दाख के अलग अलग स्थानों पर बरसात को लेकर अलर्ट है। राजधानी यहां पर दिल्ली समेत मौसम में बदलाव है। कई जगहों पर दोस्तों प्रदूषण का कहर है तो कई जगहों पर उतार चढ़ाव भी देखने को मिलेगा और दिल्ली में कड़ाके की ठंड, यूपी बिहार समेत घने कोहरे को लेकर अलर्ट भी है। देश में कड़ाके की ठंड के साथ सर्दी के साथ घने कोहरे के कारण जनजीवन काफी प्रभावित हो रहा है। कई जगहों पर विजिबिलिटी के कारण यातायात प्रभावित है। देश की राजधानी दिल्ली में न्यूनतम तापमान 4.3 दर्ज किया गया, जो कि इस समय जो है ना मौसम में बदलाव के साथ रिकॉर्ड किया जा रहा है। वही दोस्तों एक ताजा पश्चिमी विक्षोभ आज से पश्चिमी हिमालय क्षेत्र को प्रभावित करेगा। एक अन्य पश्चिमी विक्षोभ आने वाले दोस्तों 2 से 3 दिन के बाद पश्चिमी हिमालय क्षेत्र और उत्तर पश्चिम भारत के निकटवर्ती मैदानी इलाकों को प्रभावित करेगा। इसी कारण 2 दिनों के दौरान राज्य के कई हिस्सों में बरसात और बर्फबारी की संभावना है। कश्मीर, लद्दाख, गिलगिट बल्तिस्तान, मुजफ्फराबाद के साथ साथ हिमाचल प्रदेश के कई इलाकों पर बर्फबारी की संभावना है। यूपी बिहार में घने कोहरे के चलते ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। इसके अलावा आज पूर्वी उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और बिहार में बहुत घना कोहरा छाए रहने का अनुमान है। अगले 3 से 4 दिनों के दौरान कुछ हिस्सों में बरसात के आसार है। आईएमडी के अनुसार देश के मैदानी इलाकों पर कड़ाके की ठंड से राहत मिल सकती है और न्यूनतम तापमान में वृद्धि हो सकती है और अगले 2 दिनों के दौरान मध्य और पूर्वी यूपी के साथ साथ पश्चिमी भारत के कई हिस्सों में 2 से 3 दिनों के दौरान दोस्तों मौसम में बदलाव जरूर देखने को मिलेगा। इसी के साथ परिवर्तन भी अधिक से अधिक है। मौसम ठंडा सोना भी है और यूपी का मौसम का मिजाज फिर से बदलते हुए नजर आ रहा है। हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, यूपी बिहार, पंजाब, मध्य प्रदेश में भी न्यूनतम तापमान 6 से 9 डिग्री के आसपास रिकॉर्ड किया जा रहा है और आज सबसे कम तापमान पूर्वी उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में 5.2 डिग्री सेल्सियस रहा। सब हिमालय, पश्चिम बंगाल में शीतलहर और उत्तराखंड में, उत्तर प्रदेश में, बिहार में कोल्ड डे की स्थिति रही। मौसम विभाग की माने तो आने वाले दिनों में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से कई राज्यों में बारिश को लेकर अलर्ट है और लद्दाख, हिमाचल प्रदेश में अगले 7 दिनों तक बारिश और बर्फबारी होगी, जिसके कारण हिमाचल प्रदेश में कई जगहों पर मौसम बदलेगा और उत्तराखंड, पंजाब, चंडीगढ़, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में आने वाले 2 से 3 दिनों तक मध्यम से अच्छी बरसात की चेतावनी है। यह था पूरे देश भर का मौसम। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।